नमस्कार फ्रेंड, मोबाइल रिपेयर हेल्पलाइन चैनल में आज एक नए टॉपिक के ऊपर हम बात करेंगे। आज हमारे पास रेडमी का है मॉडल नंबर भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। देख सकते हैं रेडमी का नोट 10 प्रो मॉडल है। इस मॉडल को देख के कई सारे बंदे समझ भी गए होंगे कि फ़ोन ऑन है तो किस लिए आया होगा, लेकिन फिर भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। मैं इसका कैमरा ऑन करता हूँ। पीछे का जो कैमरा है वो हमारा परफेक्ट वर्क कर रहा है। देख सकते हैं आप, देख सकते हैं ये अभी हमारा पीछे का कैमरा परफेक्ट वर्क कर रहा है। आगे का कैमरा हमारा वर्क नहीं कर रहा। जैसे ही मैंने स्वाइप किया फ़ोन को, ये हमारा मोबाइल फ्रीज़ हो गया। देख सकते हैं ये अभी कैमरा हमारा खुल नहीं रहा है, यहाँ हम टच भी नहीं कर पा रहे हैं। मैं फिर से एक बार दबा के चेक कर रहा हूँ, प्रेस करके। हमारा रोटेट भी नहीं हो रहा है। इसका साउंड भी मैं आपको बता रहा हूँ, साउंड भी हमारा वर्क नहीं कर रहा है। इस मॉडल के अंदर बहुत सारे फ़ोन के अंदर एक ही बीमारी आती है। ऑन फ़ोन है तो यही बीमारी आएगी। मैं आपको एक और प्रॉब्लम दिखा रहा हूँ। जैसे ही हम कॉलिंग करेंगे ये हमारा फ़ोन ऑटो लाउड स्पीकर मोड में चला जाएगा। देख सकते हैं, मैं एक बार फिर से दिखा रहा हूँ। जैसे हमने कॉलिंग किया फ़ोन ऑटो लाउड स्पीकर मोड में चला गया। तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे रिपेयर करते हैं वो हम आज इस वीडियो के अंदर देखेंगे। हम फ़ोन को खोल लेते हैं फटाफट, मदरबोर्ड को बाहर निकाल लेते हैं। देख सकते हैं हमने मदरबोर्ड को बाहर निकाल लिया है और आप देख सकते हो कि कितना फ्रेश बोर्ड है। इसके अंदर कुछ भी काम नहीं हुआ है। ये हमने फर्स्ट टाइम ही इस फ़ोन को खोला हुआ है। देख सकते हैं। अब इस फ़ोन के अंदर ऐसा तो क्या है कि इसका फ्रंट कैमरा नहीं चल रहा है, तो हम फ्रंट कैमरे को रिमूव करके जो भी हमारी फ्रंट कैमरे की लाइनें हैं, जो पिन है, उसकी हम GR वैल्यू ले लेंगे। सब कनेक्टर की पिन की हम सब कनेक्टर की पिन की GR लेंगे। मल्टीमीटर को मैं कंप्लीट सेट कर लेता हूँ। देख सकते हैं ये ग्राउंड है हमारा। उसके बाजू में चेक करते हैं, इधर हमारी GR दिखा रही है, इधर भी हमारी GR है, यहाँ पे भी हमारा ग्राउंड है, यहाँ हमारी GR दिखा रही है, यहाँ हमारी GR है। ये हमारा ग्राउंड हो गया, ये हमारी GR दिखा रही है, यहाँ पे GR, ये हमारा ग्राउंड है, ये यहाँ पे GR, यहाँ पे भी GR। हमारी ऊपर वाली जो भी लाइनें हैं वहाँ पे हमारा कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब हम नीचे की ओर चेक करते हैं। यहाँ पे GR, ये हमारा ग्राउंड है, ये हमारी GR हो गई, यहाँ पे GR मिल रही है हमें, यहाँ पे हमें OL मिल रहा है। मैं एक बार फिर से चेक करता हूँ। मैं आगे चेक करता हूँ। GR है हमारी, ये हमारा ग्राउंड हो गया, यहाँ पे GR, यहाँ पे GR, यहाँ पे GR, ये हमारा ग्राउंड है, यहाँ पे GR मिल रही है हमें। तो हमें कनेक्टर के सभी पॉइंट पे GR मिल रही है, बाकी एक पिन को छोड़ के, और वो हमारी पिन है। मैं आपको बोर्नियो के अंदर दिखा रहा हूँ। मॉडल नंबर देख सकते हैं आप, Redmi Note 10 Pro। फ्रंट कैमरा के मेरा कनेक्टर खोला हुआ है
उसके अंदर हमारी जो 5वें नंबर की पिन हमें दिखा रही थी, हम गिन लेते हैं 1 2 3 4 और 5वें नंबर की पिन हमें हमारे पीसीबी के अंदर, मदरबोर्ड के अंदर हमें ओएल मिल रही थी। फिर से एक बार काउंट कर लेते हैं 1 2 3 4 और 5। ठीक है, वार्निंग के हिसाब से 10वें नंबर की है, हमने जिस तरह काउंट किया हुआ है हमारी 5वें नंबर की है, तो हम उसी तरह चेक करेंगे। तो यहाँ हमारी लाइन है, देख सकते हो आप, MIPI CS1 डेटा 1। तो हमारी ये तो डेटा की लाइन है, तो हमें यहाँ पे GR मिलनी चाहिए थी और ये हमारी OL दिखा रही है। तो कहीं ना कहीं हमें ये लाइन ओपन मिल रही है। तो हम बिटमैप खोलते हैं कि क्या हमारा इस लाइन के अंदर कोई रजिस्टर लगा हुआ है, वो तो निकल तो नहीं गया है कुछ। तो हम इस लाइन को ट्रेस करते हैं, इस लाइन के अंदर कौन से कंपोनेंट लगे हुए हैं वो भी हम देखते हैं। तो इस लाइन के अंदर कोई भी हमें कंपोनेंट देखने को नहीं मिला, ये सीधा हमारा जा रहा है CPU के अंदर, इस डॉट पे। ठीक है, यहाँ पे कोई भी कंपोनेंट नहीं लगा हुआ है, तो हमें पता तो चल गया कि हमें अब CPU पे काम करना पड़ेगा। अगर कोई कंपोनेंट लगा हुआ होता लाइन के अंदर तो हमें कंपोनेंट देखना पड़ता, लेकिन CPU के अंदर जा रही है तो हमें CPU इसका रिमूव करना पड़ेगा। तो मैं फटाफट कैमरा निकाल लेता हूँ। कोई भी फ़ोन अगर आता है आपके पास तो कैमरे को सेफ तरीके से रिमूव कर लेना, ताकि उस पर डस्ट ना चिपके। अगर डस्ट चिपकेगा तो आपका रिज़ल्ट गड़बड़ा जाएगा। मैं इस कैन को खोल लेता हूँ, देख सकते हैं कुछ भी काम नहीं हुआ है इस पीसीबी के अंदर। हम इसका जो भी कैन लगा हुआ है, हमें CPU रिबॉल करना है, तो हम इसका कैन जितना हमें ज़रूर है उतना हम कटर से काट लेते हैं। हमें CPU उठाने के लिए जो भी साइड का भी हमें रिंग काटना पड़ेगा, उसे भी हम अच्छी तरीके से काट लेते हैं, ताकि CPU रिमूव करते टाइम ये हमें परेशान ना करे। जो भी एक्स्ट्रा पार्ट हमें हमारी ब्लेड को इंसर्ट करने के लिए चाहिए, उतना एक्स्ट्रा पार्ट भी हम यहाँ पे कट कर लेते हैं। आपको लगता है कि आपको ब्लेड सीधी तरीके से डायरेक्ट इंसर्ट करना है, तो आप इस नीचे का जो भी शील्ड है उसको भी आप शोल्डर की मदद से ऐसे काट सकते हो। पहले उसको मेल्ट करना, फिर कटर से आप अच्छी तरीके से उसको आसानी से रिमूव कर सकते हो। देख सकते हैं हमने कैन को रिमूव कर लिया है। अब हम साइड का ग्लू क्लीन कर लेते हैं। ग्लू क्लीन करते टाइम मेरा टेम्परेचर रहेगा 250, एयर रहेगी हमारी 4 पे। ब्लेड को ज़्यादा प्रेशर देके हमें ग्लू क्लीन नहीं करना है। इसका ग्लू सॉफ्ट होता है, तो हम 250 टेम्परेचर के अंदर आसानी से इसका ग्लू रिमूव कर सकते हैं। देख सकते हैं मैंने ग्लू क्लीन कर लिया है। अब हम SMD का टेम्परेचर करेंगे 320 पे और एयर रहेगी हमारी 5 पे। इसको हम पहले थोड़ा सा हीट करते हैं, फिर हम नोज़ल को नीचे की ओर लाके पूरा CPU को अच्छी तरीके से हीट करेंगे, ताकि हम जब ब्लेड इंसर्ट करें तो हमारा ब्लेड कहीं फंसे ना और आसानी से हमारा CPU रिमूव हो जाए। जब तक CPU पूरा मेल्ट नहीं हो जाता अंदर से, तब तक हमें ब्लेड को इंसर्ट नहीं करना है। जब हमें लगेगा कि हमारा CPU पूरा अच्छी तरीके से मेल्ट हुआ है, तब हम इसके अंदर ब्लेड को इंसर्ट करने का ट्राई करेंगे। अगर ज़ोर ज़बरदस्ती आपने ब्लेड इंसर्ट करने का ट्राई किया तो CPU की बॉल टूटने का खतरा होता है। देख सकते हैं मैंने अच्छी तरीके से हीट कर लिया है। अब मैं ब्लेड को टच करके देखूंगा कि क्या हमारा CPU
हीट हुआ है कि नहीं पूरा देख सकते हैं। हमारा ब्लेड इंसर्ट होना शुरू हो गया है, तो मैं ब्लेड को अच्छी तरीके से इंसर्ट करके आराम से CPU को उठा दूंगा। देख सकते हैं मेरा CPU परफेक्ट निकल चुका है और कोई भी मेरा प्रिंट डैमेज नहीं हुआ है। अब हम आयरन की मदद से जो भी हमारे इधर शोल्डर निकला हुआ है हमारा, उसे हम क्लीन कर लेते हैं। जो भी हमें मोटी मोटी बॉल दिख रही है, मैं अभी क्लीन नहीं कर रहा हूँ, बस खाली जो भी हमारे मोटे मोटे बॉल इधर दिख रहे हैं उसे मैं अपनी आयरन पे चिपका रहा हूँ, ताकि जो भी बड़े बड़े बॉल है मेरी आयरन पे चिपक जाए और मुझे अच्छे से क्लीनिंग करने का टाइम मिल जाए। देख सकते हैं मैंने जो भी बड़ी बड़ी बॉल थी उसे क्लीन कर लिया है। अब मैं अच्छी तरीके से क्लीन करके देख लूँगा कि क्या हमारा कोई प्रिंट तो डैमेज नहीं है। मैं इस पे फ्लक्स लगा दूँगा और अब हम 138 हमारी आयरन पे लेंगे और सभी जगह पे हम हल्के हाथ से सभी हमारी जो CPU की बॉल है मदरबोर्ड पे, उस पे हम आराम से चिपकाते चलेंगे, ताकि हमारी जो पुरानी जो शोल्डर लगी हुई है वो हमारी अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाए। देख सकते हैं अब हम इसे क्लीन कर लेते हैं। मैं पेट्रोल का यूज़ कर रहा हूँ, आप कोई भी क्लीनर ले सकते हो, ऐसा नहीं है कि कोई परफेक्ट क्लीनर ही चाहिए। आपको जो अपने तरीके से बेस्ट लगता है वो क्लीनर यूज़ कर सकते हो। मैं SMD से जो भी हमारा एक्स्ट्रा ग्लू लगा हुआ है वो मैं क्लीन कर लेता हूँ। देख सकते हैं आराम से ग्लू क्लीन हो रहा है हमारा। 250 टेम्परेचर रखना है। एयर को हम रख कर देंगे 4 पे, 4 या 5 के बीच में रख सकते हो आप। और ध्यान रहे कि ग्लू क्लीन करते टाइम आपका जो साइड का जो भी ग्लू है कॉर्नर का, वो आप अच्छी तरीके से क्लीन कर लो, ताकि जब आप IC बिठाओगे तो आपका कोई भी ग्लू लगा हुआ होगा तो आपको IC को चिपकने नहीं देगा। उससे बेहतर है कि आप पहले ही उसको क्लीन कर लो, ताकि जब आप IC बिठाओ तो आपको फिर से दोबारा मेहनत ना करनी पड़ जाए IC रिवॉल्व करने में। देख सकते हैं मैंने जो भी हमारा ग्लू था मैंने क्लीन कर लिया है। अब मैं फ्लक्स लगा के एक बार और क्लीनिंग कर लूँगा। इस बार मैं डिसोल्डर विक लूँगा और उसके अंदर रोजिन में डिप करके मैं आयरन को कर दूँगा 380 पे, और अच्छी तरीके से मैं जो भी हमारी पुरानी जो बॉल हमने 138 लगा के क्लीनिंग करके जो लगाया था 138, तो हमारी पूरी अच्छी तरीके से मेल्ट हो गई है, तो हमें क्लीनिंग करने में परेशानी नहीं होगी। देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से हमारा शोल्डर निकल रहा है और साथ में हमारा जो भी बचा खुचा ग्लू है वो भी निकल रहा है। आप चाहते हो कि यहाँ जो ब्लैक स्पॉट लगे हुए हैं वो क्लीन करके पहले आप दोबारा डिसोल्डर विक चला सकते हो, लेकिन मैंने अभी डायरेक्ट ही जितना मुझे लगता था उतना मैंने डायरेक्ट ही डिसोल्डर विक लगा के मैंने क्लीनिंग कर लिया है। देख सकते हो हमारे सभी बॉल फ्लैट हो चुके हैं। मैं इसको बर्ड्स के माध्यम से मैं इसे को अच्छी तरीके से क्लीन कर लूँगा, ताकि जो भी हमारा अभी ग्लू शायद लगा हुआ होगा तो वो अच्छी तरीके से इधर क्लीन हो जाए। क्लीनिंग करते टाइम आपको थोड़ा
ध्यान देना होता है, ताकि अगर कोई भी ब्लैक कलर का अगर कोई पॉइंट है तो आपको देख लेना है अच्छी तरीके से क्लीन करके। अब आपका जो भी 5वें नंबर का जो पिन मैंने दिखाया था वो आपका ऑयल था, वो आपको इधर देख लेना है कि क्या ये CPU के जो पॉइंट है हमारे उधर कनेक्टेड है। तो हमारा ये पॉइंट कनेक्टेड है, तो हमें ये लाइन अंदर से ब्रेक नहीं है वो मालूम पड़ गया, तो हमने पहले ही चेक कर लिया है। अब हम CPU क्लीन कर लेंगे। इस टाइम मेरा आयरन का टेम्परेचर 260 है। मैंने 138 आयरन के ऊपर थोड़ा सा लगा दिया है। अब मैं CPU के जो भी हमारे बॉल है उसको हम 138 लगा के अच्छी तरीके से मेल्टिंग कर लेंगे। देख सकते हैं ज़्यादा प्रेशर से काम नहीं करना है। मैं आयरन से ही इसका ग्लू क्लीन कर रहा हूँ। आप एसएमडी से करना चाहे तो एसएमडी से भी कर सकते हैं ब्लेड के सहारे। मैं भी आयरन से ही आपको दिखा रहा हूँ। देख सकते हैं आयरन से ग्लू क्लीन करते टाइम आपका टेम्परेचर 300 तक लेके जाना पड़ेगा। तो मैंने अभी आयरन का टेम्परेचर मैंने 300 कर रखा है। फ्लक्स का थोड़ा ज़्यादा इस्तेमाल करना है। देख सकते हैं कितनी आराम से निकल रहा है ग्लू। ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है। आपने 138 लगा के इसका क्लीनिंग किया है तो आपका फटाफट से आयरन चलेगा, क्योंकि हमने पहले ही इसका जो बॉल है वो मेल्ट कर लिया था 138 लगा के पूरा अच्छी तरीके से टेम्परेचर डाउन कर लिया था, तो उसकी वजह से हमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ है। अब हम इसको क्लीन कर लेते हैं। अब हम इसके ऊपर फ्लक्स अप्लाई करके हम इसको डिसोल्डर विक चला देंगे रोजिंग के अंदर डिप करके, ताकि जो भी एक्स्ट्रा ग्लू लगा हुआ है वो डिसोल्डर विक से भी निकल जाएगा। इस टाइम मैंने वापस आयरन का टेम्परेचर 260 कर दिया है। जब भी आप आईसी पे वर्क करो तो टेम्परेचर का ध्यान रखना। अगर टेम्परेचर थोड़ा इंक्रीज़ किया हुआ है तो आपका आयरन फटाफट चलना चाहिए। मैंने अभी 260 किया हुआ था, तो मैंने उस तरीके से क्लीनिंग किया हुआ है। हम इसको क्लीन कर लेते हैं। अभी आपको आईसी के अंदर कुछ ब्लैक स्पॉट दिख रहे होंगे, उसे भी हम क्लीन करेंगे। देख सकते हैं अब इसे कैसे क्लीन करते हैं वो हम देख लेते हैं। ये तार वाला ब्रश लेना है आपको। तार वाले ब्रश के अंदर आपको कोई भी क्लीनर लगा देना है। क्लीनर थोड़ा ज़्यादा लगाना है और कुछ इस तरीके से हम इस तार वाले ब्रश को ऐसे स्क्रैच करेंगे। ज़्यादा जोर देके हमें स्क्रैच नहीं करना है, हल्के हाथों से ऐसे स्क्रैच करते रहेंगे। आपको लगता है कि आपका क्लीनर ख़त्म हो चुका है तो आप दोबारा क्लीनर डाल के इसको स्क्रैच कर सकते हैं। देख सकते हैं हमारा पॉइंट जो भी था वो अच्छी तरीके से क्लीन हो चुका है। अब हम बर्ड्स की मदद से इसको अच्छी तरीके से क्लीन कर लेते हैं। इसको थोड़ा प्रेशर देके भी आप लगाओगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, अच्छी तरीके से क्लीन हो जाएगा। अब हम रिबॉलिंग की प्रोसेस पे चलते हैं। पहले हम जो भी हमारी स्टेंसिल है उसको हम अच्छी तरीके से क्लीन कर लेंगे। क्लीन करने के बाद हम इसके ऊपर पूरा अलाइनमेंट देख के स्टेंसिल को रखेंगे। पीपीडी ले लेंगे 183 का। इसको कपड़े में प्रेस करके हम इसको थोड़ा सा ड्राई कर लेंगे।
और इसके ऊपर हम अच्छी तरीके से लगा देंगे। ज़्यादा प्रेशर देके हम पीपीडी को फिल नहीं करेंगे। देख सकते हैं मैंने पीपीडी फिल कर दिया है। आयरन एसएमडी का टेम्परेचर मैं करूँगा 222 पे। एयर रहेगी हमारी 4 पे, 4 या 5 कोई भी आप रख सकते हो। पहले ऊपर से हीट करना है, फिर आप आयरन को थोड़ा नीचे लाके आप हीट करते हुए, नीचे से हीट करते हुए ऊपर की ओर चलेंगे। देख सकते हैं हमारे बॉल बनना शुरू हो गए हैं। थोड़ा सा वेट करना है ठंडा होने तक, एकदम से हमारा ट्विज़र जो है हटाना नहीं है। आप चाहो तो इसमें दोबारा पीपीडी फिल करके भी आप बॉल जो बने हैं उसे बना सकते हो दोबारा, अगर लग रहा है कि छोटे बड़े बने हैं। हम क्लीनर डाल के इसको रिमूव कर लेंगे और अच्छी तरीके से इसे क्लीन कर लेंगे और माइक्रोस्कोप के अंदर देख लेंगे कि क्या हमारा कोई भी बॉल हमारा छूटा हुआ तो नहीं है। देख सकते हैं हमारा परफेक्ट बॉल बन चुका है। हम इसको थोड़ा सा फ्लक्स लगाएंगे। फ्लक्स लगाने के बाद एसएमडी का टेम्परेचर हमारा 222 जो हमने जिससे सीपीयू रिवॉल्व किया था, वही टेम्परेचर के अंदर हम इसको फिर से एक बार सीपीयू के ऊपर घुमा देंगे ताकि हमारे कोई भी टेढ़े बॉल हो तो वो अपनी लोकेशन पे आ जाए। देख सकते हैं हमारा सीपीयू अभी परफेक्ट रिवॉल्व हो चुका है। ये लगाने के लिए सीपीयू तैयार है अभी फ़ोन के अंदर। एक बार हम जो भी हमारी पीसीबी के अंदर हमने क्लीनिंग किया था उस पर एक बार हम और क्लीन कर देते हैं ताकि कुछ अगर डस्ट लगा हुआ है तो वो भी क्लीन हो जाए। इस पे हम थोड़ा सा फ्लक्स अप्लाई कर देते हैं और इसको अच्छी तरीके से चारों ओर घुमा देते हैं ताकि एक जगह पे अगर फ्लक्स लगेगा और हम आईसी लगाएंगे और जैसे ही हीट करेंगे तो वो स्लिप हो जाएगी। तो हम चारों ओर इसको लगा देते हैं, आईसी को रख देते हैं। पूरा अच्छी तरीके से लोकेशन देख लेना है कि कहाँ पे हमारी आईसी पहले लगी हुई थी, किस पोजीशन के अंदर, डॉट देख लेना है। अब हम ऊपर से हीट करेंगे। पहले एसएमडी का टेम्परेचर मैंने अभी करके रखा है 300 पे। पहले ऊपर से हीट करेंगे, फिर हमारी नोजल को नीचे लाते रहेंगे और जब हमें लगेगा कि हमारा सीपीयू के नीचे से फ्लक्स निकलना शुरू हो गया है तब हम आईसी को थोड़ा सा शेक करा देंगे। देख सकते हैं हमारा फ्लक्स निकलना शुरू हो गया है। आईसी को भी हमने शेक करा दिया है। अब हम चलते हैं हमारी जो भी हमारी ऑयल प्रिंट थी, जहाँ पे हमें ऑयल दिखा रहा था वहाँ हमें चीयर मिलनी शुरू हो गई है। देख सकते हैं तो हमें पता चल गया कि हमारा जो भी लाइन था वो अभी हमें मिलना शुरू हो गया। तो कैमरा अभी चलना चाहिए। तो हम फ़ोन को फिट करते हैं और देखते हैं कि क्या हमारा फ़ोन ऑन हुआ है कि नहीं। अगर ऑन हुआ है तो हम कैमरा चेक कर लेंगे। देख सकते हैं हम फ़ोन ऑन करने का ट्राई कर रहे हैं लेकिन ये फ़ोन ऑन नहीं हो रहा है। मैं एक बार चार्जर लगा के चेक करता हूँ। चार्जर पे हमें 0.6 रीडिंग मिल रहा है। तो मैं इसको पूरा फ़ोन को मैं पीसी के अंदर एक बार लगा के देखता हूँ कि क्या हमारा पोर्ट बन रहा है कि नहीं। देख सकते हैं हमारा कॉलकॉम 9008 पोर्ट बनना शुरू हो गया है। तो अब हमें वो तो मालूम पड़ गया कि हमें सीपीयू तो कंप्लीट हमने बिठा दिया है, लेकिन हमारी जो यूएफएस है वो ड्राई हो चुकी है। हम अभी सीपीयू हमारी यूएफएस को भी हटाना पड़ेगा। हम इसका कैन रिमूव कर लेते हैं।
कैन रिमूव करते टाइम हमें हमारी जो चारों ओर जो कैन लगी हुई है, अगर फटाफट कैन रिमूव करना चाहते हो, ज़्यादा हीट नहीं लगानी है, तो आप 138 सभी जगह पे लगा के 250 टेम्परेचर के अंदर आप कैन रिमूव कर सकते हो। देख सकते हैं मैं 250 टेम्परेचर के अंदर ही कैन को रिमूव करता हूँ। अलग अलग फ़ोन के अंदर अलग अलग टेम्परेचर यूज़ करना पड़ता है, ऐसा नहीं है कि सब कैन 250 के अंदर निकल ही जाएगी। मैंने इसके अंदर 138 लगा के 250 टेम्परेचर के अंदर इसको निकाला हुआ है, तो उसी तरीके से मैं बता रहा हूँ। देख सकते हैं कि जहाँ पे हमारा 138 हमने नहीं लगाया है, वहाँ पे हमें थोड़ी परेशानी हो रही कैन रिमूव करने में। अब हम हमारी जो ऑन ऑफ स्विच है वहाँ पे थोड़ा टेप लगा देते हैं, क्योंकि अब जब हम यूएफएस रिमूव करेंगे तो हमारा जो ऑन ऑफ का जो भी प्लास्टिक है लगा हुआ वो पिघल न जाए। यूएफएस को रिमूव करते टाइम मेरा टेम्परेचर 320 ही रहेगा। मैं सीपीयू की साइड पे हमारा एसएमडी नहीं लेके जाऊंगा। देख सकते हैं हमारा मेल्टिंग पॉइंट पे हम है, तो हमारा ब्लेड अंदर इंसर्ट होना शुरू हो गया है। ज़्यादा ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करूँगा, मैं आराम से ब्लेड को इंसर्ट करूँगा और ध्यान रखूँगा कि मेरा सीपीयू के ऊपर हमारा यूएफएस ना गिर जाए, क्योंकि हमने अभी इसको रिबॉल किया है। देख सकते हैं जस्ट ये ऊपर ही गिरने वाला था, लेकिन ध्यान रख के मैंने उसको डायरेक्शन चेंज कर दिया और सामने की साइड मैंने इसको गिरा दिया है। अब हम थोड़ा सा फ्लक्स लगा के हमने जो सीपीयू रिमूव किया था तब हमने जो प्रक्रिया की थी, जो भी हमारे बड़े बड़े यहाँ पे शोल्डर के बॉल दिख रहे हैं हमें, उसको हम खाली रिमूव करेंगे पहले, ना कि हम क्लीन करेंगे। अभी पहले हमें जो भी हमारे बड़े बड़े बॉल दिख रहे हैं शोल्डर के वो हम रिमूव कर लेंगे। देख सकते हैं। अब हम थोड़ा अच्छी तरीके से इसको क्लीन करते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि आप सीपीयू रिवॉल्व करो और रैम ड्राई हो जाती है, तो आपका मोबाइल ऑन फ़ोन भी डेड हो जाता है। तब आपको लगता है कि ये सीपीयू से ही प्रॉब्लम होता है, लेकिन आपको कंफर्म होना होता है कि सीपीयू है या तो यूएफएस है। हमारा पोर्ट बना हुआ है, तो हम सीपीयू को फिर से नहीं उठाएंगे, हम हमारी यूएफएस को पहले टारगेट करेंगे। अगर यूएफएस रिवॉल्व करने के बाद अगर हमें कुछ नहीं मिलता है तो हम बाद में चेक कर सकते हैं, लेकिन हमारा कॉलकॉम जो पोर्ट बन रहा था उस तरीके से हमें यूएफएस ही हमारी रिमूव करनी होती है। अब हम जो भी बचा खुचा हमारा ग्लू है उसको हम 250 टेम्परेचर के अंदर एसएमडी से रिमूव कर लेंगे। थोड़ा टाइम लेना है ग्लू क्लीनिंग करते टाइम, ताकि कोई भी आपका रजिस्टर निकल ना जाए। देख सकते हैं आराम से ग्लू क्लीन करना है। कॉर्नर का ग्लू आपको कंप्लीट साफ कर लेना है। अब मैं थोड़ा सा 138 लगा दूंगा इसके ऊपर, ताकि टेम्परेचर डाउन हो सके, और जब मैं इसके ऊपर डिसोल्डर विक चलाऊँ तो अच्छी तरीके से इस हमारे जो भी मदरबोर्ड के बॉल है वो अच्छी तरीके से क्लीन हो जाए। आईसी को भी मैंने जैसे सीपीयू क्लीन किया था उसी तरीके से मैंने क्लीन कर लिया है। वीडियो लंबा ना हो जाए इसीलिए मैंने पूरा वीडियो आपको दिखाया नहीं है, क्योंकि मैंने सीपीयू का दिखा दिया है कैसे क्लीनिंग करना है। अब हम यूएफएस को रिबॉल कर लेते हैं।
टेम्परेचर वही रहेगा 222, उसके अंदर कोई भी चेंज नहीं है। एयर रहेगी हमारी 4 से 5 के बीच में, उसके अंदर भी कोई भी चेंजेस नहीं है। पहले हम साइड पे हीट करेंगे, फिर हम अच्छी तरीके से इसको नोज़ल को नीचे लाते रहेंगे और अच्छी तरीके से रिवॉल्व भी कर लेंगे। देख सकते हैं एकदम से हम नहीं उठाएंगे स्टेंसिल को, थोड़ा वेट करेंगे, फिर क्लीनर डाल के आईसी को बाहर निकाल लेंगे। आईसी को हम क्लीनर डाल के क्लीन कर लेते हैं, ताकि जो भी अगर कुछ लगा हुआ है हमारा पीपीडी तो वो अच्छी तरीके से क्लीन हो जाए और हमें साफ़ सुथरा हमारा आईसी दिखना शुरू है। अगर कोई बॉल शॉर्ट है तो हमें यहाँ से ही पता चल जाएगा। देख सकते हैं हमारा आईसी परफेक्टली बन चुका है, कोई भी बॉल शॉर्ट नहीं है और कोई भी बॉल हमारा छूटा हुआ भी नहीं है। इसके ऊपर हम थोड़ा सा फ्लक्स अप्लाई कर देते हैं। आईसी को थोड़ा हीट कर लेते हैं। हमारे बॉल सभी परफेक्ट बन चुके हैं, देख सकते हैं। अब हम सीधा इसके ऊपर चिपका देंगे। मैंने पहले से ही नीचे पीसीबी के ऊपर मैंने फ्लक्स लगा दिया है। हम आईसी को रख के लोकेशन देख के फिर हम आईसी को लगा देंगे हमारी यूएफएस को। यूएफएस को लगाते टाइम मैं अपना एसएमडी का जो नोज़ल है उसको सीपीयू की ओर नहीं रखूँगा, थोड़ा सा टेढ़ा रखूँगा इस तरह से, ताकि मैंने पहले सीपीयू रखा हुआ है तो मैं इसको और ओवरहीट नहीं करूँगा। जैसे ही लगेगा कि हमारा फ्लक्स नीचे से निकलना शुरू हो गया है तभी इसको सेक करा दूँगा। इसको थोड़ा ठंडा होने देते हैं, देख सकते हैं। इसको थोड़ा सा क्लीन कर लेते हैं ऑन ऑफ की स्विच को, ताकि अगर कोई फ्लक्स लगा हुआ है तो क्लीन हो जाए। देख सकते हैं अच्छी तरीके से लग चुका है हमारा सीपीयू और यूएफएस दोनों। अब हम इसको हमारी फ्रेम के अंदर फिट करते हैं। देखते हैं कि क्या हमारा फ़ोन जो डेड हो चुका था, पहले ऑन था, सीपीयू रिवॉल्व करने के बाद डेड हुआ था। पहले हम इसकी जीआर निकाल लेते हैं। ये हमारा ग्राउंड है, ये हमारा प्लस है, देख सकते हैं। फॉरवर्ड भी चेक कर लेते हैं हम। रीडिंग तो हमारा ओके है। अब हम इसको ऑन करके देखते हैं क्या ये ऑन हो रहा है कि नहीं। मैं पहले इसका चार्जर कनेक्ट कर देता हूँ कि क्या हमारा रीडिंग जो 0.6 था, अभी देख सकते हैं हमारा रीडिंग बढ़ चुका है 1.7, 1.8 हमें यूएसबी टेस्टर में देखने को मिल रहा है। और देख सकते हैं हमारा चार्जिंग का लोगो भी आ चुका है। इसको हम ऑन करके देखते हैं। फ़ोन हमारा चालू हो चुका है, तो हम जो हमारा प्रॉब्लम था उसको हम कैमरे का, तो उसको भी हमें टेस्ट करना है, तो हम कैमरा सब भी कैमरा हम लगा देते हैं। ताकि हमको पता चल जाए कि हमारा जो जिस लिए फ़ोन आया था वो प्रॉब्लम सही हुआ है कि नहीं। बैटरी कनेक्ट करके हम फ़ोन को ऑन करते हैं। उसीलिए मैंने सीपीयू को नहीं उठाया वापिस। देख सकते हैं हमारा फ़ोन ऑन हो चुका है। अब हम देख सकते हैं हमारा सभी कैमरा लगा हुआ है। अब हम
फ़ोन को जो भी हमारा कैमरा लगा हुआ है उसको हम टच करते हैं। कैमरे के मेनू पे हमारा पीछे का जो भी कैमरा है उसको हम पहले चेक कर लेते हैं। ये तो हमारा पहले भी सही था और अब भी सही है, लेकिन हमारा प्रॉब्लम था सेल्फी कैमरे के अंदर, फ्रंट कैमरा। ठीक है, तो हम उसे भी चेक कर लेंगे। मैं कैमरे को रोटेट करता हूँ। रोटेट करने के बाद क्या हमारा कैमरा चल रहा है देखते हैं। देख सकते हैं हमारा सेल्फी कैमरा, जो हमारी 5वें नंबर की पिन OL आ रही थी, वो हमने CPU रिबॉल करने के बाद हमारी वहाँ पे GR डेटा की लाइन थी, वो हमें GR देखने को मिल गई है। और उस वजह से हमें कैमरा भी हमारा चालू हो चुका है। अब हम एक बार चेक कर लेते हैं कि क्या हमारा साउंड जो नहीं आ रहा था वो साउंड परफेक्ट हुआ है कि नहीं। देख सकते हैं हमारा अब रिंगटोन भी बनना शुरू हो गया है। उसीलिए मैंने CPU नहीं उठाया था। अगर मैंने CPU उठाया होता उस टाइम तो मेरा प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता। आपको ध्यान रखना है कि आपका फ़ोन का जो भी पोर्ट है, कॉलकॉम पोर्ट, अगर वो बता रहा है तो आपको उस पर भी ध्यान देना है। मैं जो हमारा ऑटो लाउड स्पीकर मोड में फ़ोन जा रहा था उसको भी मैं चेक कर लूँगा। देख सकते हैं ऑटो लाउड स्पीकर से हट चुका है। मैं एक बार और चेक करा के दिखा रहा हूँ। देख सकते हैं ये ऑटो लाउड स्पीकर मोड से भी हट चुका है। इसी तरीके से आपको काम करना होता है। अब हम इस फ़ोन को पूरा पैक करेंगे। हम इसके अंदर से पूरा हमारा जो भी हीट सिंक लगा हुआ था उसको हम रिमूव कर देंगे, और मेरे पास जो हीट सिंक है उसको मैं CPU के ऊपर लगा दूंगा, ताकि हमारा CPU अगर हीट हो तो वो हमारी सामने जो फ्रेम लगी हुई है उस पर अपना हीट ट्रांसफ़र कर सके। मैं पावर IC और CPU दोनों पे हीट सिंक लगा दूंगा, और ये क्या काम करता है वो भी मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। जैसे ही मैंने हीट सिंक लगाया है मैं बोर्ड को इसके ऊपर फिट कर रहा हूँ, और थोड़ा सा मैं बोर्ड को प्रेस करूँगा इस तरीके से। अब मैं बोर्ड को बाहर निकाल के दिखा रहा हूँ। देख सकते हैं जैसे ही मैंने बोर्ड को बाहर निकाला हुआ है तो हमारा जो CPU के नीचे फ्रेम लगा हुआ है उसके ऊपर भी हीट सिंक चिपक गया, और हमारी पावर IC पे जो मैंने हीट सिंक लगाया हुआ था वो भी हमारे फ्रेम पे चिपक चुका है। तो हीट ट्रांसफ़र होने की वजह से अब जब आप CPU रिबॉल करके कस्टमर को दोगे तो वो कंप्लेन नहीं करेगा कि मेरा फ़ोन ओवर हीटिंग हो रहा है। तो ऐसे ही आपको CPU रिबॉल करने के बाद हीट सिंक लगा देना है, तो कस्टमर आपके पास वापस लेके नहीं आएगा हीटिंग इश्यू की वजह से। ठीक है, तो आशा करता हूँ कि मेरा वीडियो आपको पसंद आ रहा होगा। आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी और भी वीडियो हम लाते रहेंगे। धन्यवाद।